So, brother, let's start exercise 6.5. It's given on page number 103. And the first sum of this exercise is find the quotient. So, brother, division sums are there. Okay, you have to find quotient. So, first sum, 7 upon 9 and divided by 5 upon 3. So, brother, these sums are just like multiplication. Only one math step is changed over here. And all the sums are just like multiplication. So what we do, as in the previous exercise, beta, you have understood multiplicative inverse or reciprocal of the fractions. Okay, that method we will use over here in this divide sum. So kaise 7 upon 9 and divide sign will change into here in multiply. Bas ye aapka difference hai divide or multiply sums mein. सो डिवाइड साइन हम चेंज करेंगे यहाँ पे मल्टीप्लाई में, और जैसे ही हम मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं, जो डिवाइजर फ्रैक्शन होता है, मीन टू से कि जो 5/3 है, वो चेंज हो जाएगा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स में, रेसिप्रोकल में. मीन्स उसको हम फिर लिखेंगे 3/5. अंडरस्टूड? आफ्टर राइटिंग और आफ्टर चेंजिंग द डिवाइजर फ्रैक्शन into multiplicative inverse, now it is same to same as multiply of the fraction. देखिए अब क्या हुआ कि same to same multiplication fractions का हो गया. तो करना क्या है आपको, जो आपने multiply में किया था वही यहाँ पर कर देना है. Means cross division with the same table, and if it is not possible then multiply numerator to numerator and denominator to denominator and answer comes. So देखो बेटा, इफ वी चेक 7 and 5, अगर हम 7 और 5 को चेक करते हैं तो इट इज़ नॉट पॉसिबल. बट इफ वी चेक 9 and 3, सो बोथ आर पॉसिबल बाय टेबल ऑफ 3. सो 3 1 जा 3 and 3 3 जा 9. सो फाइनली वॉट इज लेफ्ट, 7 and 1 एट न्यूमरेटर साइड एंड 3 and 5 एट डेनोमिनेटर साइड. सो 7 1 जा 7 एंड 3 multiply 5 इज 3 5 जा 15. So it is proper fraction beta, 7/15. Numerator is less than denominator, that is why we are not changing here in mixed fraction, because not possible. Okay, I think beta you have understood. Let's see sum number second, 8/11 divided by 5/4. So beta, first of all 8/11 we will write same. Now divide sign change into multiplication, and the 5/4 changes into 4/5. Now check it beta, 8 and 5 are not divisible and 4 and 11 are not divisible. So beta, when it is not divisible, then we multiply. 8 multiply 4, 8 4 is a 32, and 11 multiply 5, 11 5 is a 55. So it is also proper fraction beta, not divisible. So this is the answer. Now beta, third sum. In the third sum beta, division of mixed fraction is given, but no worry beta, it is same to same as normal fractions sum. Dekho, 7/1/5 divided by 5/1/3. So karna kya hai hume? Before any calculation we have to change mixed fraction into improper fraction. So 7 5 is 35 and plus 1 36/5, then divided by, अभी हम reciprocal नहीं करेंगे क्योंकि हमें चेंज करना है मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में. सो डिवाइडेड बाय 5 3 जा 15 एंड 1 16/3. नाउ बेटा आप देखो, सेम टू सेम बेटा हो गया नहीं क्वेश्चन नंबर सम नंबर फर्स्ट और सेकंड की तरह. अब करना क्या है हमें, 36/5 डिवाइड साइन चेंज इनटू मल्टीप्लाई, एंड जैसे ही मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे 16/3 बन जाएगा 3/16. मीन्स उल्टा हो जाएगा रेसिप्रोकल. Now check it beta, 36 and 16 cross division, both are divisible by same table 4. 4 से दोनों ही डिवाइड हो जाएंगे. 4 4 जा 16 and 4 9 जा 36. Now beta, 3 and 5 are not divisible. तो जब नहीं होगा तो जो भी बचता है उसको करते हैं मल्टीप्लाई. 9 3 जा 27 and 5 4 जा 20. So your answer is 27/20 and it is improper fraction. इट कैन बी डिवाइड. सो इसको हम डिवाइड करके चेंज कर लेंगे मिक्स फ्रैक्शन में, 1/7/20. और बेटा मिक्स फ्रैक्शन में करना हमने पहले ही सिखा दिया है.
Now question number 4 is also same to same. 8 5 is 40 and 1 41 upon 5. Then divide sign same. Then 7 5 is 35 and 3. 38 upon 5. इतना करने के बाद 41 अपॉन 5 एंड डिवाइड साइन चेंज टू मल्टीप्लाई और इसको हम कर लेंगे रेसिप्रोकल 5 अपॉन 38. अब आप देखो 41 एंड 38 डिविजिबल नहीं है तो इनको छोड़ देंगे और 5 डिविजिबल है 5 इंजा 5. सो बेटा आफ्टर कैलकुलेशन व्हाट इज लेफ्ट, वी मल्टीप्लाई न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से और डेनोमिनेटर को डेनोमिनेटर से. सो 41 एंड 138 जा 38. अब आंसर हमारा आया 41 अपॉन 38. सो ये इम्प्रॉपर है, ये मिक्स में हो सकता है तो इसको हम मिक्स में कर लेंगे. 38 बन जा 38 एंड 3 41. सो 1 होल 3 अपॉन 38 आंसर. नाउ क्वेश्चन नंबर 5 बेटा, आप यहाँ देखेंगे कि केवल 5 लिखा है. तो हमने पहले भी बताया आपको कि जब कभी भी होल नंबर केवल लिखा होता है उसमें 1 डेनोमिनेटर छुपा रहता है. तो हम लिखेंगे इसको 5 अपॉन 1. अब डिवाइड साइन इसलिए पहले लगाएंगे क्योंकि हमें सेकंड फ्रैक्शन जो डिवाइजर फ्रैक्शन है उसको चेंज करना पड़ेगा पहले इम्प्रॉपर में. सो डिवाइड साइन ना 3 4 12 एंड 1 13 अपॉन 4. बस अब इसको सॉल्व करेंगे 5 अपॉन 1 मल्टीप्लाई एंड 4 अपॉन 13. जैसे ही डिवाइड साइन चेंज होता है मल्टीप्लाई में, डिवाइजर फ्रैक्शन मीन्स जिससे हम डिवाइड करते हैं वो रेसिप्रोकल हो जाता है, ध्यान रखना बेटा. सो 4 अपॉन 13, नाउ व्हाट इज 1 एंड 4 नहीं होगा, 5 एंड 13 नहीं होगा. सो ऊपर मल्टीप्लाई नीचे 5 4 20 एंड 13 बन जाए 13. अब ये भी मिक्स में चेंज हो जाएगा क्योंकि न्यूमरेटर बिग है डेनोमिनेटर से. सो बेटा 1 होल 7 अपॉन 13. नाउ बेटा 6 सम भी ऐसे ही है, ओके आप करो अपने आप. एंड वन थिंग बेटा, इन दिस क्वेश्चन 10 सम्स आर गिवेन, I solve only 6, so rest 4 sums you have to do yourself. बेटा ये हमें रोज़ के रोज़ बताना पड़ता है, अब ये बताना ना पड़े. आप जानते हो कि अगर 10 sums होते हैं तो उसमें से 6-7 हम कराते हैं, बाकी 2-3 आपकी प्रैक्टिस के लिए होते हैं. क्योंकि जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे आप सीख नहीं सकते, ठीक है ना. सो जो भी क्लास वर्क होता है वो करना होता है आपको फेयर कॉपी में, और जो रेस्ट सम होते हैं वो भी करने होते हैं फेयर कॉपी में, ओके बेटा. नाउ क्वेश्चन नंबर 2 ऑफ दिस एक्सरसाइज, सो फिल इन द ब्लैंक्स. सो 5 अपॉन 9 डिवाइड बाय 5 अपॉन 9. सो व्हाट इज आंसर बेटा, वेरी सिंपल 5 अपॉन 9. अब यहाँ पे डिवाइड साइन चेंज होगा मल्टीप्लाई. जब कभी भी डिवाइड साइन आए सो हम उसको सॉल्व करने के लिए डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे और जो डिवाइजर फ्रैक्शन होगा उसको रेसिप्रोकल कर देंगे. आफ्टर दैट डूइंग दिस प्रोसेस और कैलकुलेशन वी हैव टू सॉल्व द सम एज मल्टीप्लाई. इतना करने के बाद पूरा का पूरा सम एज अ मल्टीप्लाई से हम सॉल्व कर देंगे. तो देखो 5 एंड 5 आर डिविजिबल 9 एंड 9 डिविजिबल. सो 5 बन जा 5 बन जा 9 बन जा 9 बन जा. सो व्हाट इज 1 बन जा 1 1 बन जा 1. तो हम बेटा 1 अपॉन 1 कभी लिखते ही नहीं हैं. सो 1 जो है वो आंसर आ जाएगा. अच्छा 1 अपॉन 1 इसलिए नहीं लिखते हैं क्योंकि जहाँ पर भी डेनोमिनेटर 1 होता है सो इट्स ऑब्वियस वी कैन राइट और वी कैन नॉट राइट. 1 हिडन रहता है हमेशा एज अ डेनोमिनेटर. नाउ बेटा सेकंड सम 4 अपॉन 11 एंड फिल इन द ब्लैंक्स इक्वल टू 1, मींस 4 अपॉन 11 इज टू बी डिवाइड बाय विच नंबर दैट आंसर गेट 11 ओ सॉरी 1. सो वेरी सिंपल बेटा, इसके रेसिप्रोकल से हम डिवाइड करेंगे. सो वही डिवाइड साइन हमने किया मल्टीप्लाई में और इसका कर दिया रेसिप्रोकल, 11 अपॉन 4 हो गया, फिर ऊपर क्रॉस डिवीजन और आंसर आ गया, ठीक है ना बेटा. थर्ड सम 7 अपॉन 13 एंड डिवाइड बाय 1. सो हमने यहाँ पे 1 अपॉन 1 लिख लिया है. अब बेटा एक यहाँ पे ये लाइन खींच गई है बाय द मिस्टेक बेटा, इसको आपको नहीं ड्रॉ करना है, ठीक है ना. नाउ यू कैन सी बेटा 7 एंड 1 आर नॉट डिविजिबल एंड 13 एंड 1 नॉट डिविजिबल. सो जब डिविजिबल नहीं होता है तो 7 बन जा 7 कर देंगे, 13 बन जा 13 कर देंगे, मीन्स ऊपर मल्टीप्लाई और नीचे. ना फोर्थ सम बेटा, फिल इन द ब्लैंक डिवाइड बाई 1, आंसर इज 2 होल 1 अपॉन 5. सो आप जानते हो कि जब कभी भी हम किसी भी फ्रैक्शन या नंबर को 1 से मल्टीप्लाई करें या 1 से डिवाइड करें आंसर सेम ही आता है. तो बेटा यहाँ पे क्या 2 होल 1 अपॉन 5 आंसर आया, दैट इज मीन्स इन फिल इन द ब्लैंक्स इट विल बी देयर 2 होल 1 अपॉन 5. 2 होल 1 अपॉन 5 को जो हम 1 से डिवाइड करेंगे तो आंसर यही आ जाएगा. सो बेटा
exercise 6.5 is also over, and homework I have written over here. Solve all remaining sums of all questions of exercise 6.4 and 6.5. So further exercise beta we will discuss in next exercise. Thank you, have a nice day beta. And one thing more, if you have any problem regarding these sums, so beta, you can contact me directly on my contact number, and you can put your question also in WhatsApp group, alright beta, or to me as personal also, theek hai na beta, okay.